हेलो। हाँ बोल। एक शायरी सुनानी है मुझे। अरे अभी 5 मिनट में पहुंच ही रहा हूँ ना मैं, तब सुना देना। नहीं, तब तक रह नहीं पाऊंगा मैं, बहुत बेचैनी हो रही है मुझे। ठीक है बोल। इस कदर निभाता है वो मुझसे दोस्ती कि वो साथ हो तो मेरे हालात कभी बुरे नहीं होते। ओहो, इरशाद इरशाद। कि इस कदर निभाता है वो मुझसे दोस्ती कि वो साथ हो तो मेरे हालात कभी बुरे नहीं होते। बस एक ही खराबी है उसमें कि कहीं वक्त पर पहुंचने को बोलो तो भोसड़ी वाले के 5 मिनट कभी पूरे नहीं होते। आए हाय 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 हाय, क्या बात है मेरे जॉन एलिया की झांटों के मुरब्बे। अब 10 मिनट में आऊंगा भोसड़ी के, रख दे फोन। आना ही मत मादर।